अभी कभी आई है ना हुलगान इधर बन रहे हैं मीठालाल भाई की स्पेशल मिर्ची कम रहेगी भाई साहब। क्या कर रहे भाई साहब? यदि है ना छोटा हो गैस सिलेंडर दाल दाल तो बनाए यहाँ पे वाली बनाया ओवन पे जब खा पी जब चले बैठ गए यहाँ से मस्त मिर्ची कम रहेगी। मिर्ची तो बहुत है। अब देखिए हेमराज की फोटो ही चल रहा हूँ पानी में ले जाता हूँ मोबाइल को हमारा को जला डब्बे वाला हमारा कौन भाई से मस्त आ रहा था फोटो। बैठ बैठ। दो टमाटर डालने के डालने बहुत है 2 टमाटर। डाल दूं क्या दूँ? टमाटर? अब तो ये भी तो कहा था। अरे तो मटर डालेंगे पहले। कतरी फेंक दी तू करीब है के हम पुलिस में निकल तेरे है के तेरे दिखा तो बता बारी तेरे फोन ला क्या जब फोटो साफ ना आएंगे ना तो तू आप काट कर नीचे ला लेके फोन इसको बनाने के लिए टेंपरेचर हाई है मोबाइल नीचे हीट आएगा फोटो फिर दस हमने देखा है जब ये फोटो खुशबू आ रही ना क्या का खबर रहेगा सुनने के लिए तो उनकी हो जाएगी। ये भाई ने यहाँ जंगल में लार मंगल करा दिए। टमाटर खाने में जो पानी में जाए भूख लगे भाई ये एनर्जी खत्म हो टमाटर दोनों पड़ेगा और होता आलू जो खाता आधा शाम को देखिए नीचे बहुत मजा आती है एकदम। खाने खाने के लिए हमारे लिए तो ऊपर से लीजिए आनंद लो बस। ये बन रही है गंगापुर की स्पेशल। भागो ले ले
चलो फिर रही है ऐसे तो कुछ और चीज आए ये स्पेशल